सवाल अर्ज है कि तकलीद आय अरबा को ग्रोए एल हदीस हराम व शिरक बताता है क्या ये सही है क्या मुकल्दीन एल हदीस नहीं है तकलीद असल में क्या है क्या ये जरूरी है जवाब इर्शाद फरमाते हैं इस्लाम में दरअसल तकलीद रसुल्ला के और किसी की नहीं है और ताला अलैहि रसुल्ला की तकलीद भी इस बिना पर है कि आप जो कुछ फरमाते और अमल करते हैं वो अल्लाह के इज्न और फरमान की बिना पर है वरना असल में तो मता और आमर अल्लाह त सिवा कोई नहीं है आइमा की पैरवी की हकीकत सिर्फ ये है कि इन आइमा ने अल्लाह और रसूल अलैहिस्सलाम के अहकाम की छानबीन की आयात कुरानी और सुनत रसूल मालूम किया कि मुसलमान को इबादत और मामलात में किस तरीका पर चलना चाहिए और असूल शरीयत से जुजई अहकाम का इस्ते किया लिहाजा वो बजाय खुद आमरे दुआ ही नहीं है न बजाते खुद मता और मतबू हैं बल्कि इल्म न रखने वाले के लिए इल्म का एक मोतबर जरिया है जो शख्स खुद आकामे इलाई और सुन नब्बी में नजर बालिक न रखता हो और खुद उसूल से फरू का इस्तेबाद करने का अहल न हो उसके लिए उसके सिवा कोई चारा नहीं है कि उल्मा और आइमा में से जिस पर भी उसे एतमाद हो उसके बताए हुए तरीके की पैरवी करे अगर कोई शख्स इस हकीकत से उनकी पैरवी करता है तो उस पर किसी एतराज की गुंजाइश नहीं लेकिन अगर कोई शख्स उनको बतौरे खुद आमर नाही समझे या उनकी अताहत इस अंदाज से करें जो असल आमर नाही की अताहत ही में इख्तियार किया जा सकता है यानी आयमा में से किसी के मुकर्र करदा तरीके से हटने को असल दीन से हट जाने का हम माना समझे और अगर किसी साबित शुदा अदीज या सरी आयत कुरानी के खिलाफ उनका कोई मसला पाया जाए तब भी वो अपने इमाम ही की पैरवी पर असरार करे तो ये बिला शुबा शिरक होगा